वबरकातुहू। आज मैं सर के साथ मॉडल रूम में आया। मैंने पहले मशीन देखी जो आजाद हुई थी। अब ये देखें जो नया दौर जा रहा है, नया दौर 20 मॉडल 20,000 जा रहा है। इसके साथ साथ एनर्जी जो हमारी मशीनरी बनी है वो भी नई नई बनती जा रही है। ये देखें ये मशीन, ये जो इंजन बना है ये होंडा सिविक का मशीन इंजन है। ये ऑटो इंजन है। ये देखें यहाँ से, ये देखें यहाँ पे ये अभी हमारा ऑन नहीं है। ऑन होता तो ज़रूर सर मुझे बताते। और इसके लिए हमारी बैटरी नहीं है। ये देखें हमारी सारा इंजन मैच को हम दिखा फ्रंट व्हील होता है सर। ये फ्रंट व्हील सर, इसमें थोड़ा सा बता दिए हमें। हाँ जी, ये फ्रंट व्हील से चलता है, यानी रेयर व्हील नहीं है, फ्रंट व्हील ड्राइव है। ठीक है सर, ठीक है। ये इसके व्हील है, यहाँ व्हील लगेंगे। ये ब्रेक सिस्टम बना हुआ है, ठीक है सर। डिस्क ब्रेक लगी हुई है। ये इसका कंप्यूटर है जो पूरे इंजन को जो है ना कंप्यूटर सर ये सर ये करता है। ECU है ये जब पूरे इंजन को सर, जब मोटरवे पे जब गाड़ी चलती है तो ये कंप्यूटराइज जब होती है इंजन की वो बताता है डैशबोर्ड पे हर चीज, कौन कौन सी चीज चल रही है, कौन कौन सी खराब है। सर यानी कि इंजन में किसी भी जगह पे फॉल्ट आ गया हाँ, तो हमारा फॉल्ट आ गया तो स्कैनर यहाँ लगता है इसका। ठीक हो गया, ये स्कैनर की ग्रिप है। ठीक है, स्कैनर लगेगा, स्कैन करके बताएगा कौन सा इंजन में फॉल्ट है। ठीक है सर, ये बता देगा। ठीक है। ये इसका रेडिएटर हो गया, कंप्यूटर रेडिएटर हो गया। ये सर यहाँ से तो AC चलाना हो, हीटर चलाना हो, कूलिंग सिस्टम के लिए हो। ये एग्जॉस्ट सेंसर है। ठीक हो गया, कौन सी गैसें जा रही हैं बाहर। ठीक है सर, बाहर थैंक को यू। गैस और सर ये हमारा जनरेटर है, जनरेटर ये हमारा जनरेटर है सर। ठीक हो गया सर। और ये हमारे सर ये बेल्ट के जरिए पुली के साथ एनर्जी फॉर्म, एयर कंडीशन है, एयर कंडीशन। और यहाँ से सर हमारी एनर्जी फॉर्म हो रही है जी, वर्टिकल। ठीक हो गया सर। और सर इसमें यहाँ से ऑयल वगैरह यहाँ से ये फ्यूल टाइप ऑयल इंजन। ठीक हो गया सर, ये फ्यूल टाइप है। ठीक हो गया सर। और सर इसमें हमारे पास बैटरी होती है तो मजीद आपको हम चला के भी दिखाते हैं। बैटरी नहीं है इसलिए सर ने हमें बता दिया। सर का हम हमें बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए। ये सर ये नाज़रीन, ये जो हमारा ये है ना, ये गाड़ी का ना ये फ्रंट है, ये सारा गाड़ी का फ्रंट है। ये देखें ये ऑटो सिस्टम है। ऑटो सिस्टम यहाँ से जैसे ही गाड़ी के बगैर मुकम्मल गाड़ी है, ये मुकम्मल गाड़ी। ठीक है सर, थैंक यू। और बॉडी के बगैर ठीक हो गया सर, गाड़ी है। ठीक हो गया सर। ये हमारे कॉलेज ने बनाया या नहीं बाहर से, ये हमारे बाहर से आया। ठीक हो गया, यानी कि कॉलेज के स्टूडेंट को समझाने के लिए आया, कंपनी से। ठीक है, थैंक यू सर, थैंक यू।